दिक्कत कब से थी तुम ये बताओ। दिक्कत तो मैं लगभग कि 1 साल से था प्रॉब्लम। अच्छा, 1 साल से पूरी। सांस लेने में। हाँ, सांस में, और जो घबराहट सी महसूस हो जाता है, हाँ। सर्दी की वजह से घबराहट सी महसूस होने लगता था। तो मैं दवा तो बहुत इस्तेमाल किया था, लेकिन बाय द वे अच्छा, अब हमारे पास जाए तुम कै दिन हो गए? अगले मंथ आया था, सॉरी मतलब अगले हफ्ते। ये हफ्ते मैं दूसरी बार आया बहुत ना। अच्छा फील कर रहा हूँ। आज दूसरी बार आए हो ना आप? जी जी। यानी पिछले संडे को आए थे, आज संडे को आए हो आप। तो अब कितना आराम तुम्हें? मतलब कि 50% है। 50% श्योर है। चलो ठीक है। 50% में रिलैक्स महसूस कर रहा हूँ। अच्छी बात है।